ହାଇ ହ୍ୟାଲୋ ନମସ୍କାର, ମୁଁ ଯଶବନ୍ତ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ବିଜ୍ଞାନ ଚ୍ୟାନେଲକୁ। ତ ଆଜି ପୁଣି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓ ନେଇଛି, ଯେଉଁଥିରେ କି ଆମେ ଯେମିତି ଆଗରୁ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରୁଥିଲେ OTPC ନର୍ସିଂ ଅଫିସର ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଇଁ, ଯେମିତି ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରୁଥିଲେ MCQ ପାଟର୍ନକୁ, ତ ସେଇ ରିଗାର୍ଡିଂ ପୁଣି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ କିଛି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନେଇଯାଇଛି, ଯେମିତିକି ଆପଣମାନେ ଭଲସେ ଜାଣିପାରିବେ। ଆଉ ଆଗକୁ ଆସୁଥିବା ଏକ୍ଜାମ୍ ସବୁ, ଯେକୌଣସି ଏକ୍ଜାମ୍ ହେଉ, ସାର୍ OTPC କଣ୍ଡକ୍ଟ କରୁ କି ଏମ୍ସ କଣ୍ଡକ୍ଟ କରୁ କି RRB, ଯେକୌଣସି ନର୍ସିଂ ଅଫିସର ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ହେଲ୍ପଫୁଲ୍ ହେବ। ତ ଆସନ୍ତୁ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ ଦେଖିବା ଆଉ ତା'ର ଫୁଲି ଡିଟେଲ୍ସ ଆମେ ଜାଣିବା। ଆଉ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆପଣଙ୍କୁ କେତୋଟି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ର ଆନ୍ସର୍ ଜଣାଥିଲା, ତ ସେଇଟା ବି କମେଣ୍ଟ କରି କୁହନ୍ତୁ। ଆଉ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗେ, ନିଶ୍ଚୟ ଲାଇକ୍ କମେଣ୍ଟ ସେୟାର ନିଶ୍ଚିନ୍ତ କରନ୍ତୁ, ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ, ଯେମିତିକି ଆଉ ଏମିତି କିଛି ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନେ ଜମା ବି ମିସ୍ ନ କରନ୍ତି। ତ ଆସନ୍ତୁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ଦେଖନ୍ତୁ OTPC ନର୍ସିଂ ଅଫିସର ଏକ୍ଜାମ୍ ଆମେ ମେନଲି MCQ ପାଟର୍ନ ଉପରେ ଫୋକସ୍ କରିଛେ। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଦେଖିବା, ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ ଅଛି, ମେଡିସିନ୍ସ ଆଡମିନିଷ୍ଟର୍ଡ ଇନ୍ ଆନ୍ ଆନାଫାଇଲେଟିକ୍ ରିଆକ୍ସନ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଆନାଫାଇଲେଟିକ୍ ରିଆକ୍ସନ୍ରେ ଆମର କେଉଁ ମେଡିସିନ୍ ଆଡମିନିଷ୍ଟର୍ କରାଯାଏ? ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଅପସନ୍ ଏ ଦେଇଛି NaCO3, ଯେଉଁଟା ରହିଲା ଆମର ସୋଡ଼ା ବାଇକାର୍ବୋନେଟ୍, ଆଉ ଅପସନ୍ ବି ଡୋପାମିନ୍, ଅପସନ୍ ସି ଆଡ୍ରିନାଲିନ୍ ଇନଫ୍ୟୁଜନ୍, ଅପସନ୍ ଡି ନର୍ମାଲ୍ ସାଲାଇନ୍। ତ ମେନଲି ଆମର ଆନାଫାଇଲେଟିକ୍ ରିଆକ୍ସନ୍ରେ କେଉଁ ମେଡିକେସନ୍ ଆଡମିନିଷ୍ଟର୍ ହୁଏ? ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି, ଆପଣଙ୍କୁ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଜଣାଥିବ ଆନାଫାଲେଟିକ୍ ରିଆକ୍ସନ୍ର ଡ୍ରଗ୍ ଅଫ୍ ଚଏସ୍ କ'ଣ। ତଥାପି ଯଦି ବି ଜାଣିଛନ୍ତି ଆପଣମାନେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ, ଆଉ ମୁଁ ଆର ଆନ୍ସର୍ କହିବାକୁ ଯାଉଛି। ଆର ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ଅପସନ୍ ସି, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଆଡ୍ରିନାଲିନ୍ ଇନଫ୍ୟୁଜନ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଆଡ୍ରିନାଲିନ୍ ଆମର ଆନାଫାଲେଟିକ୍ ରିଆକ୍ସନ୍ର ଡ୍ରଗ୍ ଅଫ୍ ଚଏସ୍। ତ ମୁଁ ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କୁ ଡିଟେଲ୍ସ ଟିକେ ବୁଝାଇ ଦେଉଛି, ଅପସନ୍ ସି ତ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଲା। ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଖାଲି କହିଦେଉଛି ଆନାଫାଲେଟିକ୍ ସକ୍ କହିଲେ ଆମେ କ'ଣ ବୁଝିବା, ତ ଆନାଫାଲେଟିକ୍ ସକ୍ ଇଜ୍ ଏ ରେୟାର୍ ବଟ୍ ସିଭିୟର୍ ଆଲର୍ଜିକ୍ ରିଆକ୍ସନ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ କ୍ୟାନ୍ ବି ଡେଡ୍ଲି ଇଫ୍ ୟୁ ଡୋଣ୍ଟ ଟ୍ରିଟ୍ ଇଟ୍ ରାଇଟ୍ ୱେ। ଇଟ୍ସ ମୋଷ୍ଟ ଅଫନ୍ କଜ୍ଡ ବାଇ ଆନ୍ ଆଲର୍ଜି ଟୁ ଫୁଡ୍, ଇନ୍ସେକ୍ଟ ବାଇଟ୍ସ ଅର୍ ସର୍ଟନ୍ ମେଡିକେସନ୍ସ। ଏ ସର୍ଟ ଅଫ୍ ଡ୍ରଗ୍ କଲ୍ଡ ଏପିନେଫ୍ରିନ୍ ଇଜ୍ ନିଡେଡ୍ ଇମିଡିଏଟ୍ଲି। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ କ'ଣ କହିଲା ନା, ଏଇଟା ଆମର ବହୁତ କାରଣ ପାଇଁ ହେଇପାରେ, ଯେମିତିକି ରହିଲା ଫୁଡ଼ ଆଲର୍ଜି, ଇନ୍ସେକ୍ଟ ବାଇଟ୍ ଅର୍ ସର୍ଟନ୍ ମେଡିକେସନ୍, କିଛି ବି ପାଇଁ ଆମର ଆନାଫାଲେଟିକ୍ ରିଆକ୍ସନ୍ ହୁଏ, ବଡ଼ିରେ ଆନାଫାଲେଟିକ୍ ରିଆକ୍ସନ୍ ହୁଏ, ଆଣ୍ଟିଜେନ୍ ଆଣ୍ଟିବଡି ରିଆକ୍ସନ୍ ହୁଏ। ତ ସେଥିପାଇଁ ଆମକୁ ପ୍ରିଭେନ୍ସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଆଡ୍ରିନାଲିନ୍ ଦିଆଯାଏ, ଆକର୍ଡିଂ ଟୁ ଫିଜିସିଆନ୍ ଆଡ଼ଭାଇସ୍। ଦେନ୍ ଦେଖିବା ଦୁଇ ନମ୍ବର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍, ତ ଦୁଇ ନମ୍ବର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ, ମେନ୍ ସିମ୍ପଟମ୍ସ ଅଫ୍ ଜିବି ସିଣ୍ଡ୍ରମ୍। ତ ଜିବି ସିଣ୍ଡ୍ରମ୍ କହିଲେ ଆମର ଗୁଲେନମୋଲି ସିଣ୍ଡ୍ରମ୍ର ମେନ୍ ମେନ୍ ସିମ୍ପଟମ୍ସ କ'ଣ? ଅପସନ୍ ଏ ମସ୍କୁଲାର ୱିକ୍ନେସ୍, ଅପସନ୍ ବି ଆଟାକ୍ସିଆ, ଅପସନ୍ ସି ଆର୍ ରିଫ୍ଲେକ୍ସିଆ, ଅପସନ୍ ଡି ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅଲ୍ ଅଫ୍ ଦିସ୍। ତା ଭିତରୁ କେଉଁଟା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦେଖନ୍ତୁ, ତ ଆଟାକ୍ସିଆ କହିଲେ ଆମର ଲସ୍ ଅଫ୍ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ୍ ବଡି ମୁଭମେଣ୍ଟ। ତ ଆମର ବଡି ମୁଭମେଣ୍ଟ ଉପରେ ଆମର ଲସ୍ ହେବ, ମାନେ ବଡି ମୁଭମେଣ୍ଟ ଆମର ଠିକ୍ସେ କରିହେବନି, ଆଟାକ୍ସିଆ କହିଲେ। ଆଉ ଆରିଫ୍ଲେକ୍ସିଆ କହିଲେ କ'ଣ, ଆରିଫ୍ଲେକ୍ସିଆ କହିଲେ ଆମର ମସଲ ଜମା ବି ରେସ୍ପଣ୍ଡ କରିବନି, ଯଦି ଆମେ ବି କିଛି ଗୋଟେ ଷ୍ଟିମୁଲେଇ ଦେଉଛେ, ମସଲ ଟୋଟାଲ ରେସ୍ପଣ୍ଡ କରିବନି। ଠିକ୍ ଅଛି, ମସଲ ଟୋଟାଲ ରେସ୍ପଣ୍ଡ ନକଲେ ତାକୁ କହନ୍ତି ଆରିଫ୍ଲେକ୍ସିଆ। ତ ଆମର ଏ ଜିବି ସିଣ୍ଡ୍ରମରେ କେଉଁ ମେନଲି ଏଇଟା ଦେଖାଯାଏ ନା, ଅପସନ୍ ଡି ହେଉଛି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଅଲ୍ ଅଫ୍ ଦିସ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଆମର ସବୁ ଦେଖାଯାଏ ଗୁଲେନମୋଲି ସିଣ୍ଡ୍ରମରେ, ଆମର ସବୁ ଦେଖାଯାଏ, ମସ୍କୁଲାର ୱିକ୍ନେସ୍ ଦେଖାଯାଏ, ଆଟାକ୍ସିଆ ଦେଖାଯାଏ, ପ୍ଲସ୍ ଆରିଫ୍ଲେକ୍ସିଆ ବି ଦେଖାଯାଏ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଭାବୁଛି ଆପଣମାନେ ବୁଝିପାରିଥିବେ। ଦେନ୍ ଯିବା ଆମର ତିନି ନମ୍ବର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍କୁ, ତିନି ନମ୍ବର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ ଅଛି ଦେଖନ୍ତୁ, ଇନ୍ ରୁଲ୍ ଅଫ୍ ନାଇନ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ରୁଲ୍ ଅଫ୍ ନାଇନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଠିକ୍ସେ ଜଣାଥିବ କ'ଣ, ରୁଲ୍ ଅଫ୍ ନାଇନ୍ ଆସିଲା ମାନେ ଆପଣ ଆଣନ୍ତୁ ଆଗ ମାଇଣ୍ଡକୁ ବର୍ନ। ତ ବର୍ନ କେସ୍ରେ କ'ଣ, ରୁଲ୍ ଅଫ୍ ନାଇନ୍ ଲିଷ୍ଟ ପରସେଣ୍ଟେଜ୍, ମାନେ ଲିଷ୍ଟ କହିଲେ ଆମର ସବୁଠୁ କମ୍ ପରସେଣ୍ଟେଜ୍, ତ କମ୍ ପରସେଣ୍ଟେଜ୍ ଅଫ୍ ବର୍ନ ଇଜ୍ ଗିଭେନ୍ ଟୁ। ତ ଆମର କାହାକୁ କମ୍ ପରସେଣ୍ଟେଜ୍ ଦିଆଯାଇଛି ରୁଲ୍ ଅଫ୍ ନାଇନ୍ରେ? ତ ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ ରୁଲ୍ ଅଫ୍ ନାଇନ୍, ତ ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ, ତଥାପି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଇଦେବି ଏ ଆନ୍ସର୍ କହିସାରିଲା ପରେ। ତ ଦେଖିନିଅନ୍ତୁ, ରୁଲ୍ ଅଫ୍ ନାଇନ୍ରେ ଆମର ମେନ୍ଲି ଅପସନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆଗ ଅପର୍ ଏକ୍ସଟ୍ରିମିଟିଜ୍ ଆମର ଯେଉଁ ଉପର ହାତ ରହିଲା, ଯାହା ଲିମ୍ସ ରହିଲା, ଅପସନ୍ ବି ହେଡ଼, ଅପସନ୍ ସି ଏକ୍ସଟର୍ନାଲ୍ ଜେନିଟାଲିଆ, ଅପସନ୍ ଡି ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଚେଷ୍ଟ। ତ ଆର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କେଉଁଟା? ଏ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ସବୁ ବହୁତ ଥର ରିପିଟେଡ୍ ହୁଏ, ତ ଜମା ବି ଭିଡ଼ିଓକୁ ସ୍କିପ୍ ନ କରି ଲାଷ୍ଟ ଯାଏ ଦେଖନ୍ତୁ। ତିନି ନମ୍ବର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ହେଉଛି ଅପସନ୍ ସି, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଏକ୍ସଟର୍ନାଲ୍ ଜେନିଟାଲିଆ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଯଦି ରୁଲ୍ ଅଫ୍ ନାଇନ୍ ମନେ ନାହିଁ, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ତଳେ ଗୋଟେ ଇମେଜ୍ରେ କହିଦେଉଛି କେମିତି କ'ଣ କାଲକୁଲେସନ୍ କରାଯାଏ, ଆପଣମାନେ ଚାହିଁଲେ ଆକୁ ସ୍କ୍ରିନ୍ସଟ୍ କରିକି ମଧ୍ୟ ରଖିପାରିବେ। ତ ଦେଖିନିଅନ୍ତୁ, ଆମର ଏଇଟା ବ୍ୟାକ୍ ସାଇଡ଼, ଏଇଟା ଫ୍ରଣ୍ଟ ସାଇଡ଼, ଏଇଟା ବ୍ୟାକ୍ ସାଇଡ଼। ଠିକ୍ ଅଛି, ଏଇଟା ଫ୍ରଣ୍ଟ ସାଇଡ଼, ଏଇଟା ବ୍ୟାକ୍ ସାଇଡ଼। ତ ଆଦରେ ଫ୍ରଣ୍ଟ ସାଇଡ଼ରେ ଦେଖନ୍ତୁ, ଗୋଡ଼ ନ, ଇଏ ନ, ଏପଟ ଗୋଡ଼ ନ, ଏପଟ ହାତ 4.5, ଏପଟ ହାତ ବି 4.5, ଏପଟ ହାତ ବି 4.5, ଏପଟ ହାତ ବି 4.5, ଆମର ଆବଡୋମେନ୍ ଯାହା ରହିଲା 9, ଏସବୁ ଦେଇଦେଇଛି ଆପଣମାନେ ନିଜେ ଦେଖିପାରିବେ। ଆମର ଯେମିତି ରହିଲା ପଛ ହେଡ଼ ରହିଲା 4.5, ଆଗ ହେଡ଼ ରହିଲା ବି 4.5, ଲିଷ୍ଟ କହିଛି, ସବୁଥିରେ ଦେଖିବେ ଆପଣମାନେ 9 ଅଛି ପ୍ରାୟ, ତ 9 ଅଛି, 4 4.5 ଅଛି।
तो आधे सब लिस्ट कौटा ना एटा तो एटा हूँ आमर एक्सटर्नल जेनेटालिया ठीक अच्छे। तो एक्सटर्नल जेनेटालिया आमर कम जोटा कि आम एक एक परसेंट ठीक अच्छे। बर्न केस रे रूल ऑफ नाइन में एक परसेंट हूँ सबुठ कम जोटा कि आम एक्सटर्नल जेनेटालिया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को आम जा नेक्स्ट क्वेश्चन देखो वार्निंग साइन ऑफ हेड इंजुरी। तो गोटे पेसेंटर हेड इंजुरी होती तार वार्निंग साइन मैं आमको कौन सूचेदेव गोटे एम जिन कि आमको टी अधिका विपद अच्छी सूचेदेव। ऑप्शन ए हेडाक, ऑप्शन बी अल्कोहल इंटॉक्सिकेशन, ऑप्शन सी ईयर ब्लीडिंग, ऑप्शन डी मेलास्मा। तो आ भितर आमको कौ मानने बेस इंडिकेट कर कि गोटे वार्निंग अच्छी मैंने आगे अधिका विपद अच्छी बोली किए आमको जनईदेव। तो देखो हेडाक तो हम ठीक अच्छे नॉर्मल जिनस से भी हम अल्कोहल इंटॉक्सिकेशन से हेनी कि ईयर ब्लीडिंग आपंकर मुझे रखुच्छे ईयर ब्लीडिंग हम राइट आंसर। आउ ईयर ब्लीडिंग रे मेनली कौन हुए ना जेहेतु इंटरनाली ब्लीडिंग थाए हेड्रे इंटरनाली ब्लीडिंग थिले आमर ईयर ब्लीडिंग हुए तो से आमर ईयर ब्लीडिंग टाक मेनली वार्निंग साइन हिसाब से नहीं मेनली एटा राइट आंसर हम ईयर ब्लीडिंग। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन देती नेक्स्ट क्वेश्चन देती प्रायोरिटी मैनेजमेंट ऑफ एक्लाम्सिया ठीक अच्छे। प्रायोरिटी मैनेजमेंट ऑफ एक्लाम्सिया तो ऑप्शन देखु मैग्नीशियम सल्फेट इन्फ्यूजन, ऑप्शन बी ब्लड ट्रांसफ्यूजन, ऑप्शन सी आईवी लोराजेपम, ऑप्शन डी नॉन ऑफ द अबव। तो प्रायोरिटी मैनेजमेंट ऑफ एक्लाम्सिया तो एक्लाम्सिया कहले हमर कौन बुझाए ना प्रेगनेंसी टाइम रे वुमेन मानकर जो प्रेगनेंसी टाइम रे हमर ब्लड प्रेशर हाई रुहे आउ मल्टीपल एपिसोड ऑफ हमर सीजर हुए मल्टीपल एपिसोड हमर सीजर हुए तो से कंडीशन को हमर एक्लाम्सिया कह जाए ठीक अच्छे। तो से एक्लाम्सिया केस रे हमर को मेडिकेशन आमर बहुत हेल्पफुल होता है ना ऑप्शन ए हूँ राइट आंसर दैट इज मैग्नीशियम सल्फेट इन्फ्यूजन ठीक अच्छे। तो पांच नंबर राइट आंसर हूँ ऑप्शन ए। तो नेक्स्ट नेक्स्ट जी नेक्स्ट क्वेश्चन को छह नंबर इनक्यूबेशन पीरियड ऑफ चिकन पॉक्स। तो चिकन पॉक्स रहा इनक्यूबेशन पीरियड के तो इनक्यूबेशन पीरियड के इनक्यूबेशन पीरियड कहले आमर गोटे डीज आम बॉडी को आसी केते दिन भितर गोटे तार साइन सिम्टम शो करने को आम इनक्यूबेशन पीरियड कही था। तो केते दिन लगे चिकेन पक्स को आम बॉडी को आसिक तार साइन सिम्टम शो करने ऑप्शन देखो 14-16, ऑप्शन देखो बी 10-18, सी 7-12, डी 14-21। तो आर राइट आंसर कौन हम तो जदि भी आपको जना जल्दी जल्दी कमेंट करूँ। तो देखो 6 नंबर राइट आंसर होगी ऑप्शन ए दैट इज 14-16 days ठीक अच्छे। 14-16 days होची राइट आंसर। तो 6 नंबर राइट आंसर होची ऑप्शन ए। तो ऑप्शन ए होची राइट आंसर। तो आपन को ये सब क्वेश्चन बहुत रिपीट होची मु निजे भी देखी एग्जाम जितना भी फेस करी मु बहुत रिपीट होची भोली सब क्वेश्चन। तो आपन माने निश्चिंत मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन माने पार्टिसिपेट करंतु जहां भी आपन माने पढ़ंतु प्लस ता सहित थ्योरी किसी आपन माने फंडामेंटल क्लियर रखिले थ्योरी क्लियर रखिले आपन को क्रैक करिया पई केही भी अटके परिबे नै। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन 7 नंबर बो शेप्ड लेग्स इज फाउंड इन। तो बो शेप्ड कहले कौन मुझे भिडियो कहीदेवी तो जमा व्यस्त हूँ ना। ऑप्शन देखो रिकेट्स, ऑप्शन बी ब्लाउंस डिजीज, ऑप्शन सी फ्लोराइड पॉइजनिंग, ऑप्शन डी ऑल ऑफ द अबव। तो बो शेप्ड लेग्स आमर कौ केस रे मेनली देखा जाए तो आ भितर आंसर आपको बाछबार अच्छी। तो आदरे राइट आंसर कौन हम ऑप्शन ए। ऑप्शन ए रिकेट्स हूँ रिकेट्स रे आमर बो शेप्ड लेग्स देखा जाए। तो कौन पर देखा जाए केमी बो शेप्ड माने कौन मुझे कहीदे। तो देखी नि नॉर्मल आमर रिकेट्स रे कौन हुए रिकेट्स इज कॉज्ड बाय कैल्शियम और विटामिन डी डेफिशिएंसी जो आमर बो शेप आमर लेगटा हो जाए। देखो गोटे धनु तीर टाइप रहा आमर नॉर्मल प्लस यहाँ देखो गोटे धनु तीर टाइप रो शेप आमर हो जाए लेग्स। तो कैल्शियम डेफिशिएंसी यहाँ हो जाए सॉरी कैल्शियम आउ विटामिन डी डेफिशिएंसी दुटा जिनस हो जाए। तो एमती तो यहाँ ही तार राइट आंसर। तो देखो नेक्स्ट जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन को नेक्स्ट क्वेश्चन कौन अच्छी नॉर्मल प्रोथ्रोम्बिन टाइम इज। तो नॉर्मल प्रोथ्रोम्बिन टाइम आमर केते तो नॉर्मल प्रोथ्रोम्बिन टाइम आमर केते ऑप्शन ए 10-14, ऑप्शन बी 21-30, ऑप्शन सी 12-21 सेकेंड, ऑप्शन डी नॉन ऑफ द अबव। तो आर राइट आंसर होची नॉर्मल प्रोथ्रोम्बिन टाइम आमर केते ना 10-14 जो कि आमर प्रोथ्रोम्बिन अधिका रहिले आमर मेनली ब्लीडिंग होबार चांस थाए आउ कम रहिले आमर ब्लड क्लॉटिंग शीघ्र होता है। तो से प्रोथ्रोम्बिन टाइम को आम जानापी आम जो हॉस्पिटल रे पीटीएनआर
पिटी पठा हुए तो तार नॉर्मल होची 10 रु 14 सेकेंड जोटा कि हेल्दी आडल्टर 10 रु 14 सेकेंड भितर आम मेनली ब्लड क्लॉट हो जाए। तो 8 नंबर क्वेश्चन सरला देन जी 9 नंबर क्वेश्चन को 9 नंबर क्वेश्चन कौन देती सिक टेस्ट इज डन इन। तो सिक टेस्ट आम कौ केस जाए मेनिंजाइटिस डिप्थेरिया पर्टुसीस पोलियोमाइलाइटिस तो कौ केस सिक टेस्ट करा जाए। तो ऑप्शन देखा ऑप्शन तो देखिले तो राइट आंसर कहतु तो राइट आंसर कौन ना डिप्थेरिया ठीक अच्छे। तो राइट आंसर हो जाए ऑप्शन बी दैट इज डिप्थेरिया हो जी राइट आंसर। तो सिक टेस्ट कौन मुझे देखे दूसरी जमा भी वीडियो को स्किप करूँ ना ना मैंने आपन को जानवा जिनसा आपने स्किप करदे। तो सिक टेस्ट देखो सिक टेस्ट मेथड फॉर डिटरमाइनिंग सस्पेक्टेबिलिटी टू डिप्थेरिया। तो डिप्थेरिया जब सस्पेक्टेबल अच्छी देन आम सिक टेस्ट करवा। तो सिक टेस्ट केमी हुए आपन को देखे दूसरी आपण मैंने 4 आर्म्रे मेनली 4 आर्म्रे आपण को जो रही डिप्थेरिया ताकु किसी इंजेक्ट करा जाए। तो इंजेक्ट कला किसी रिएक्शन हुए जोटी रेड पैचेस पड़े एमती आसिले आम से इंडिकेट हुए कि मानने डिप्थेरिया अच्छी बॉडी रे कि ना। तो ठीक अच्छे आपण मैंने भाव बुझीपारे देन जी नेक्स्ट क्वेश्चन को नेक्स्ट 10 नंबर देखो फ्लो रेट ऑफ ग्रीन आईवी कैनुला। तो फ्लो रेट ऑफ ग्रीन आईवी कैनुला तो ग्रीन आईवी कैनुला अमर केते नंबर ना 18 गज ठीक अच्छे 18 गज कैनुला हो जाए अमर ग्रीन। तो ग्रीन कैनुला रे अमर केते फ्लो रेट तार रहिबो ऑप्शन ए 90 ml/min ऑप्शन बी 60 ml/min ऑप्शन सी 80 ml/min ऑप्शन डी दैट इज 70 ml/hr। तो आर राइट आंसर हो जानते हैं आप ग्रीन कैनुलेसन मानने अधिका टिके थाए जोटा कि 90 ml/min पर मिनिट्रे 90 ml मानने फ्लो करें। तो देखने तो आपण को मुझे देखे दूसरी जोटा कि आम ग्रीन कैलेसन रहा जोटा कि सैज अच्छे 18 सैज अच्छे 18 कलर ग्रीन लेंथ ये रहा फ्लो रेट एतिक। तो आपण मैंने अलग बेनफ्लोर में भी देखीदे सर्च कर तो समस्त फ्लो रेट भी टी मन रखा कथा ठीक अच्छे बेले बेले क्वेश्चन भी एमती आसता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन को आम जा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन अच्छी नेक्स्ट क्वेश्चन 11 नंबर टी लिम्फोसाइट्स मैच्योर इन। टी लिम्फोसाइट्स कहले आम टी लिम्फोसाइट्स आम कौटी मैच्योर हुए तो ऑप्शन ए बोन मैरो ऑप्शन बी लिभर ऑप्शन सी थाइमस ऑप्शन डी ब्लड। तो आम टी लिम्फोसाइट आम कौटी मैच्योर हुए तो राइट आंसर हो जी दैट इज थाइमस। तो थाइमस रे आम टी लिम्फोसाइट्स मैच्योर हुए जोटा कि गोटे आमर गोटे बॉडी को डिफेन्स मेकानिजम हिसाब से काम करे। तो देखी नि मुझे देखी दूसरी आम टी लिम्फोसाइटा कौटी थाए गोटे बटरफ्लाई सेप्र आमर रिफ पछपटे आईटे लंगस मझीरे आम यही गोटे थाइमस थाए ठीक अच्छे आम जोटे टी लिम्फोसाइट प्रोड्यूस हुए। तो नेक्स्ट जी नेक्स्ट क्वेश्चन को जी तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कौन ट्राकियोस्टोमी इज यूजुअली परफॉर्म। तो ट्राकियोस्टोमी कहले आप कौन बुझे निश्चिंत जानते निश्चिंत हॉस्पिटल सेक्टर जब आम कर नकते भी निश्चित जानते हैं ट्राकियोस्टोमी कहले आम विंड पाइप जोटा अच्छी ट्राकियल पाइप को मेनली आमर से किसी इनसीजन करा जाए गोटे पेसेंट जब डायरेक्ट किसी मानने फिजिकाली से नहीं पारना ऑक्सीजन देन डॉक्टर माने एडवाइस करते ट्राकियोस्टोमी। ट्राकियोस्टोमी कहले आम विंड पाइप को डायरेक्ट काटिकी आम गोटे पाइप दि जाए जो थी आम वेंटिलेटर कनेक्ट हुए। तो ट्राकियोस्टोमी को मेनली आम जो ट्राकियल थाए मानने रिप्स थाए तो ट्राकियल रिप्स आम कौन कौ पार्टा आम कटा हुए कौ रिंगसटा कटा हुए ट्राकियल रिंग्रु। तो ऑप्शन देखो ऑप्शन ए सेकेंड एंड थर्ड ऑप्शन बी थर्ड एंड फोर्थ ऑप्शन सी फोर्थ एंड फिफ्थ ऑल ऑफ द अबव। तो आज कौटा ठीक आपन को ये क्रिटिकाली हम किंतु यहाँ गोटे क्लीनिकाली गोटे प्राक्टिकाल नॉलेज कि कौ ट्राकियोस्टोमी जो रिंग रहा ट्राकियल रिंग तो आम कौ ट्राकियल रिंग को ट्राकियोस्टोमी बेले यूज हुए माने इनसीजन हुए। तो आर राइट आंसर हूँ ऑप्शन ए दैट इज सेकेंड एंड थर्ड सेकेंड आउ थर्ड रिंग भितर आम गोटे इनसीजन होकर गोटे मानने ट्यूब फसे जो थे कि आम पेसेंट निश्वास प्रश्वास नहीं था। तो ठीक अच्छे 12 नंबर राइट आंसर हूँ सेकेंड एंड थर्ड। तो देखो ये आइडियली द पंक्चर सुड बी मेड बिटवीन द सेकेंड एंड थर्ड ट्राकियल रिंग्स हाई प्लेसमेंट ऑफ द ट्राकियोस्टोमी इज द इमीडिएट सबकैरेक्टर पोजिशन। तो आपण मैंने पढ़ी पारे देखिए सेकेंड आउ थर्ड रिंग भितर आम ट्राकियोस्टोमी करा जाए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को बुझा तो देखी ना ट्राकियोस्टोमी आम यही गोटे ट्यूब आम विंड पाइप भितर को जाइए। तो एम जब वेंटिलेटर कनेक्ट कर दिवार थाए वेंटिलेटर कनेक्ट हुए ना नॉर्मली भी एमती आम ओपन रुए ठीक अच्छे। तो नेक्स्ट जी नेक्स्ट क्वेश्चन को जी 13 नंबर बेस्ट ग्राफ्ट ऑफ सीएबीजी। तो सीएबीजी कहले आमर कौन बुझाए ना कोरोनरी कोरोनरी आर्टरी बाईपास
ग्राफ्ट तो कोरोनरी आर्टरी बाइपास ग्राफ्ट आमर को बेस्ट ग्राफ्ट आमर को थ्रू को वेन रु कि को आर्टर रु हुए तो ऑप्शन ए रिवर्स साफेनियस वेन ऑप्शन बी लेफ्ट रेडियल आर्टरी ऑप्शन सी लेफ्ट इंटरनल मामारी आर्टरी ऑप्शन डी नॉन ऑफ द अबव तो 13 नंबर रे राइट आंसर होची सीएबीजी आमर मेनली को कैसे माने भलो परफॉर्मेंस आसे लेफ्ट इंटरनल मामारी आर्टरी जोटा कि आमर एल आई एम ए लिमा लिमा बोली मध्य कुहा जाए सेई केस रे मेनली एबे बहुत माने इफेक्टिव आसुची तो आमर लेफ्ट इंटरनल मामारी आर्टरी ठीक अछि तो नेक्स्ट जीवा तो देखिए आमर मोस्टली इंटरनल थोरासिक और मामारी आर्टरी रे आमर लॉन्ग टर्म रिजल्ट आमर देखा जाउची तो नेक्स्ट जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन अछि 14 नंबर अछि व्हिच वैक्सीन कंटेंट्स व्हिच वैक्सीन कंट्राइंडिकेटेड इन प्रेगनेंसी तो प्रेगनेंसी टाइम रे आमर को वैक्सीन कंट्राइंडिकेटेड रहे तो ऑप्शन ए डिप्थेरिया ऑप्शन बी एमएमआर ऑप्शन सी हेपेटाइटिस बी ऑप्शन डी टिटनस 14 नंबर राइट आंसर कोंतु जल्दी जल्दी तळे कमेंट करंतु आ आपनकु ए सब क्वेश्चन आंसर जणा थिला कि नहीं जल्दी जल्दी कमेंट करूँ आतोटी आपंकटा क्वेश्चन मुझे डिस्कसन कली आपतोटी ठीक है सतरे आपतोटी जानते निश्चिंत कमेंट करूँ तो आउ भिडी हेल्पफुल है कि नहीं आपने तले जल्दी जल्दी कमेंट करूँ तो 14 नंबर राइट आंसर होगी एम एम आर तो एम एम आर आम मेनली प्रेगनेंसी केस दि जाए ना जोटा कि कंट्राइंडिकेटेड रुए जोटा आम मिजिल्स मम्स और रूबेला ठीक अच्छे तो 14 नंबर राइट आंसर होगी ऑप्शन बी तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा तो नेक्स्ट क्वेश्चन 15 नंबर सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड कंटेंट्स ऑल एक्सेप्ट तो आम एक्सेप्ट देती तो आम सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड मैंने कौन कौन कंटेंट करे क्या व्यतीत तो ग्लूकोज डब्ल्यूबीसी आरबीसी प्रोटीन तो आर राइट आंसर होची दैट इज डब्ल्यूबीसी सॉरी राइट आंसर होची हमर आरबीसी तो आरबीसी कौन पाई आमर सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड जोटा कि सीएसएफ फ्लूइड रहा तो सेटा आमर ग्लूकोज भी कंटेंट करे डब्ल्यूबीसी भी कंटेंट करे प्रोटीन भी कंटेंट करे किंतु रेड ब्लड सेल कंटेंट करे नहीं आउ जदि रेड ब्लड सेल आम सीएसएफ आसला ताहले किछि भी ब्लीडिंग हेची आमर वर्टिब्रल कॉलम रे सेतिपई आमर आरबीएस आरबीसी जमा भी रोहे नै आरबीसी अछि माने आमर किछि भी कारण रु ब्लीडिंग हेची स्पाइनल कॉर्ड रे तो नेक्स्ट जीवा तो नेक्स्ट क्वेश्चन 16 नंबर रो क्वेश्चन कोन अछि देखंतु व्हाट आर द सिम्पटम्स ऑफ डिकोक्सिन टॉक्सिसिटी तो डिकोक्सिन टॉक्सिसिटी रो मेन सिम्पटम कोन डिक्रीज यूरिनरी आउटपुट ब्राडिकार्डिया सीवियर हाइपोनाट्रेमिया टिंगलिंग तो आर राइट आंसर होची डिक्रीज यूरिन आउटपुट तो मेनली आमर डिकोक्सिन टॉक्सिसिटी रे यूरिन आउटपुट टा पूरा कमी जीवो तो 16 नंबर राइट आंसर होची ऑप्शन ए ते नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा 17 नंबर कोन देची ना व्हिच इज द बेस्ट साइट फॉर डीपीटी इम्युनाइजेशन जोटा आमर डिप्थेरिया पर्टुसिस आउ टिटनस तो सी डीपीटी इम्युनाइजेशन मतलब दिया हुए तार को साइडटा आमर बेस्ट तो देखो ऑप्शन ए एंट्रोलैटरल थाई ऑप्शन बी वास्टस लैटरलसिस ऑप्शन सी डॉर्सो ग्लूटियल ऑप्शन डी दैट इज वेंट्रो ग्लूटियल तो मेनली आमर आंटेरो आंटेरो लैटरल थाई रे आमर डीपीटी वैक्सीन दि जाए तो राइट आंसर होची 17 नंबर ए होची राइट आंसर देन देखंतु 18 नंबर गॉट इज कॉज्ड बाय तो गॉट होची गुटे आमर डिजीज सेटा आमर कौन पाई हुए तो ऑप्शन देखो ए देखंतु वायरल कोल्ड ऑप्शन बी देखंतु यूरिक एसिड ऑप्शन सी देखंतु ड्रॉपलेट इन्फेक्शन और ऑप्शन डी दैट इज माइल्ड कंजक्टिवाइटिस तो आर राइट आंसर कौन हम आपको यहाँ भी मे भी जना थी जल्दी जल्दी कमेंट कर दिखुं तो गट आम कौन पाई हुए ना यूरिक एसिड पर आम गट हुए तो मुझे आपको इमेज देखे दूँ गट कह कमी कौन बुझाए तो देखो आपन को देखे दूँ गट इज कॉज्ड बाय कंडीशन नोन एज हाइपर यूरिकेमिया यूरिसेमिया तो कौन होला ना हाइपर जो यूरिक एसिड आम बॉडी रे अधिका बढ़े सेते बड़े आम गट देखा जाए तो गट गोटे टाइप रो आर्थराइटिस गोटे टाइप रो जोटा कि आम जॉइंट रे आमर स्वेलिंग कराए और पेन कराए ठीक अच्छे तो गट रो आपण माने बाबूजी बुझी पार्थिबे किछि तो नेक्स्ट जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन अच्छी तो 19 नंबर क्वेश्चन देखो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ प्रोग्राम लॉन्च इन के लॉन्च होता है कौट लॉन्च होता ऑप्शन ए यूपी ऑप्शन बी हरियाणा ऑप्शन सी राजस्थान ऑप्शन डी दैट इज छत्तीसगढ़ तो आर राइट आंसर होगी ऑप्शन बी दैट इज हरियाणा तो हरियाणा आमर फर्स्ट टाइम बेटी बचाओ बेटी प्रोग्राम लॉन्च होता
तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा, नेक्स्ट क्वेश्चन 20 नंबर, इनिशियल साइन ऑफ हाइपोग्लिसीमिया। तो हाइपोग्लिसीमिया कहले कौन ना आम बॉडी रे सुगर लेवल कमी जीवा पाई आम हाइपोग्लिसीमिया कही था। तो हाइपोग्लिसीमिया रो साइन कौन देख बॉडी रे, ऑप्शन ए क्लैमिनेस, ऑप्शन बी डायबिटिक न्यूरोपैथी, ऑप्शन सी ऑस्मोटिक डायुरेसिस, ऑप्शन डी दैट इज इरेक्टाइल डिसफंक्शन। तो 20 नंबर राइट आंसर कौन हम ना आपड़ निश्चित जानते हाइपोग्लिसीमिया रे मेनली आम बॉडी रो स्वेटिंग हुए। तो राइट आंसर हूँ क्लैमिनेस, ऑप्शन ए हूँ राइट आंसर दैट इज क्लैमिनेस। कारण आम मेनली हाइपोग्लिसीमिया रे एड्रेनालिन सिक्रेशन हुए, एड्रेनालिन कौन करे ना आम न्यारो करे वेन आउ मसल ये को न्यारो करे, तो से स्वेट ग्लैंड एक्टिवेट है आमर स्वेटिंग हुए। ठीक अच्छे, तो 20 नंबर राइट आंसर ऑप्शन ए दैट इज क्लैमिनेस। देन 21 नंबर, 21 नंबर को जीवा, 21 नंबर कौन अच्छी पोजिशंस फर एक्जामिंग इंग्विनाल हार्निया। तो इंग्विनाल हार्निया गोटे पेसेंट अच्छे आम एक्जामिन करवा, तो कौ पोजिशन आम एक्जामिन कले आमको भल हम, तो ऑप्शन ए सिटिंग पोजिशन, ऑप्शन बी स्टैंडिंग, ऑप्शन बी ऑप्शन सी फाउलर्स पोजिशन, ऑप्शन डी दैट इज सुपाइन पोजिशन। तो राइट आंसर कौन, राइट आंसर हूँ सुपाइन पोजिशन। तो जदि गोटे पेसेंट सोईकिरी अच्छी आम एक्जामिन करूचे कौपाई ना इंग्विनाल हार्नियापाईटा बेटर रोब आई केस रे भी डॉक्टर भी कहते टी कफिंग करवाई, कारण कफिंग कले इंग्विनाल हार्नियाटा टी भलसे फिल हुए भलसे पालपेट कर हुए। तो मुझे देखे जमीक रहा सुपाइन पोजिशन आपचिंत जानते हूँ, तो एमती नर्माल आम लेंग पोजिशन को कहते सुपाइन पोजिशन। ठीक अच्छे, तो नेक्स्ट जीवा, नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा, ह्यूमन मिल्क डज नॉट कंटेन वन ऑफ द फॉलोइंग, सब कंटेन करे किंतु गोटे कंटेन करे नहीं, ये जो तल लिखित ऑप्शन भितर ऑप्शन ए विटामिन बी, ऑप्शन बी विटामिन डी, ऑप्शन सी प्रोटीन, ऑप्शन डी दैट इज आयरन। तो आ भितर हमरा कोटा ह्यूमन मिल्क टोटल माने कंटेन करे नहीं, तो 22 नंबर राइट आंसर होची दैट इज ऑप्शन डी। तो ऑप्शन डी होची राइट आंसर, जोटा कि आयरन आमर ह्यूमन मिल्क कंटेन करे नहीं किंतु विटामिन बी विटामिन डी आ प्रोटीन कंटेन करे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा, नेक्स्ट 23 नंबर, इन केस ऑफ एडवर्स रिएक्शन टू ब्लड ट्रांसफ्यूजन विदिन 10 मिनट्स कौन करा जीवो, यदि गोटे ब्लड ट्रांसफ्यूजन होगा बेले आम किसी एडवर्स रिएक्शन देखेला 10 मिनट चलानी ट्रांसफ्यूजन, तो आम कौन करवा स्टॉप द ट्रांसफ्यूजन, कीप द आईवी लाइन ओपन विथ नॉर्मल सेलिन सॉल्यूशन, नोटिफाइ फिजिशियन, इंटरवेन फॉर साइंस एंड सिम्टम्स आज एप्रोप्रिएट। आपको कहला कि फास्ट आपको कौन करार अच्छे स्टॉप द ट्रांसफ्यूजन करेंगे, नोटिफाइ फिजिशियन भी करेंगे, इंटरवेन साइंस सिम्टम भी करेंगे, किंतु फास्ट आपको जोटा कि आप राइट आंसर रहा ऑप्शन बी दैट इज कीप द आईवी लाइन ओपन विथ नॉर्मल सालाइन सॉल्यूशन। तो आपको आईवी लाइन को ओपन रखा पड़ो नॉर्मल सालाइन सॉल्यूशन आम जो रहा 0.9% आम नॉर्मल सालाइन सॉल्यूशन को आपको आईवी लाइन में ओपन रखा पड़ो। तो 23 नंबर क्वेश्चन बहुत थोड़ा रिपीट होती आई ओ ट्रिपल सी एग्जाम पढ़ी, तो बहुत पिला भी कन्फ्यूजन होकर मैंने भूल भाल भी लिखिं, तो भागुच्छे आपचिंत बुझीपारे आप जमा भी ये क्वेश्चन सब जो क्वेश्चन सब डिस्कसन कली आपण आगू जब भी मानने फेस करेंगे एग्जाम आपण मैंने हरासमेंट हे आ ठीक से आंसर दे पारे। ठीक अच्छे, तो आज भिडियोटी रहा, तो आपको जब भिडियो भल लगी भिडियो को लाइक करूँ कमेंट करूँ आपंक सांग सहित निश्चित सेयार करूँ। तो थैंक यू आपर्यंत आपंक मूल्यवान समय बाहर करपर्यंत भिडियो को देखी, तो आज भिडियोटी एड रखा, तो पुणी देखा आगामी एमती गोटे इंटरेस्टिंग भिडियो, तो आज ये रही जय जगन्नाथ।